अस्सलाम वालेकुम। ये शाहदरा मोड़ पे ये देखें क्या हाल हो गया। गैस वाला टैंकर तबाह हो गया, उसमें से सारी गैस लीक हो के शाहदरा मोड़ पे ये देखें पेट्रोल पंप के करीब वो सामने वाइट कलर का आपको देखें धुआं निकल रहे हैं। ये हाल हो गया शाहदरा मोड़ पर। देखें ये शेल का पेट्रोल पंप है, किसी टाइम भी कोई भी हादसा हो सकता है। बहुत ज़्यादा लीकेज हो रही है गैस की, एलपीजी गैस। ये देखें शाहदरा मोड़ पे शेल वाला पेट्रोल पंप। ये देखें आग, ये देखें शाहदरा मोड़ पे देखें, ये देखें आग के शोले शाहदरा मोड़ पे आग। केड़ा ये देखें धमाके शाहदरा मोड़ पे। देखें क्या हाल हो गया शाहदरा मोड़ पे। देखें शेल वाला पेट्रोल पंप हो गया शाहदरा मोड़ पे, शेल वाला पेट्रोल पंप। ये देखें आग के शोले तो बहुत बर्बाद हो गया। ये देखें ये देखें ये हाल देखें क्या हो गया शाहदरा मोड़ पर। ये देखें धुएं, आसमां की तरफ देखें धुएं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि। ये उस्ताद जी 11 मई तो फोन करना, 11 मई ते वो बंदे नूं अग लगी, वो वेखो कल्ला बेचारा पिया है। क्योंकि शाहदरा मोड़ ते 11 मई तो फोन करना। ये देखें ये शाहदरा उस्ताद जी हाले ना। ये देखें धुएं, ये शाहदरा मोड़ के ऊपर है। शाहदरा मोड़ का ये देखें शेल वाला पेट्रोल पंप जो है, शेल वाला पेट्रोल पंप मुकम्मली तौर पे तबाह हो चुका है। ये आग के शोले उधर से निकल रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। ये देखें वो देखें आग के शोले, ये आग के शोले पेट्रोल पंप के ऊपर। ये देखें लोग अपनी जान बचाते हुए। इन्ना किता नहीं मानो भाई वाले